क्या आपने सुना है कि बैटरी को फ्रिज में रखने से उसकी लाइफ बढ़ जाती है? यह आदत काफी लोगों की है, पर सच क्या है? बैटरी एक केमिकल डिवाइस है और ठंडी जगह रखने से उसका परफॉर्मेंस कम हो सकता है। फ्रिज का मॉइस्चर भी बैटरी के टर्मिनल्स को डैमेज कर सकता है। तो अगले बार सोच समझ के रखना। बैटरी और फ्रिज अच्छे दोस्त नहीं हैं।